हेलो दोस्तों, हर हर महादेव। आप सोच रहे होंगे कि मैं ये क्या लेकर आई हूँ। ये वो वेस्ट है जो मेरे किचन से निकलता है, यानी कि चावल दाल धोए का पानी और सब्जी वगैरह जो मैं वॉश करती हूँ उसका सारा पानी मैं एक बकेट में इकट्ठा कर लेती हूँ। और उसके बाद मैं इसमें जितना मैं ये पानी है उसी में मैं आधा पानी मिला लूँगी और पूरी बकेट फुल करके मैं सभी फ्लावरिंग प्लांट्स और अपने सभी जो प्लांट्स हैं उनमें से डाल दूँगी। इससे इस पानी में काफ़ी सारा न्यूट्रिशन होता है, क्योंकि जो दाल चावल हम लोग धुलते हैं और सब्ज़ी जो धुलते हैं उसमें काफ़ी हद तक न्यूट्रिशन होता है। और इसीलिए मैं ये सारा पानी अपने गार्डन में दे देती हूँ। इससे पानी की कमी भी पूरी हो जाती है।